नमस्कार। विद्यासागर आयुर्वेदा से मैं डॉक्टर अमित कुमार आज आपको खांसी के बारे में बताऊंगा। मौसम बदलता है तो ज़्यादातर लोगों को खांसी जुकाम ये सब आम बात हो तंग करती है, तो इसीलिए आज खांसी पे आपको थोड़ा बताऊंगा। खांसी पे बताने की ज़रूरत नहीं, सबको पता है कि खांसी क्या होता है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा, ठीक है। खांसी वायरल इन्फेक्शन के कारण होती है, वायरस इन्फेक्शन के कारण होती है। इसके बाद गले में इन्फेक्शन के कारण होती है, टॉन्सिल्स बढ़ जाएं। खांसी कोई बीमारी नहीं है, बीमारी के लक्षण है। जिस बीमारी के कारण आपको खांसी हो रही है वो आप उस पर ध्यान देंगे तो वो अपने आप चली जाएगी। टॉन्सिल्स में इन्फेक्शन हो जाए, टॉन्सिल्स बढ़ जाए तो खांसी तंग करती है। गले में इन्फेक्शन हो जाए तो खांसी तंग करती है। फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाए तो खांसी तंग कर देती है। अस्थमा, एलर्जी आजकल ज़्यादातर लोगों का इम्यून पावर कम होता है तो मौसम बदलने पे उनको एलर्जी तंग करती है। एलर्जी कई तरह की होती है, किसी को धूल से, किसी को धुएं से, किसी को खाद्य पदार्थ से, किसी को किसी चीज़ से, बहुत तरह की एलर्जी हो जाती है। और कुछ जैसे किसी के फेफड़े कमज़ोर हों, ट्यूबरकुलोसिस हो, या फेफड़ों में जख्म हो, या मान लो फेफड़ों में कैंसर, तो खांसी मतलब बहुत तरह की होती है। तो कोशिश यही रखूँगा कि मैं आपको ऐसी उपचार बताऊं जिससे सभी तरह की खांसी में आराम मिल सके आपको। और दूसरे नंबर पे खांसी दो तरह की होती है, एक सूखी और एक बलगमी। सूखी खांसी में हम खांसते खांसते तंग हो जाते हैं। कई बार कई पेशेंट मेरे को कहते हैं जी खांसी इतनी ज़्यादा आती है कि यूरिन भी निकल जाता है और पेट में दर्द हो जाता है, सिर में दर्द होता जाता है। सूखी खांसी में आपको कुछ नहीं आएगा, थूक भी नहीं आएगा और बलगम भी नहीं आएगा, जबकि बलगमी खांसी में थोड़ा खांसने पे ही बलगम आएगा। और कोई भी नई खांसी थोड़े दिन रहती है, उसमें सूखी होती है, जब वो थोड़ी पुरानी हो जाती है तो बलगम बन जाता है उसमें। तो अब इस पे एक और मैं थोड़ा सा बताऊंगा कि खांसी में परहेज़ पे बड़ा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर मान लो हम परहेज़ नहीं करेंगे, वैसे भी पुराने लोग भी कहते थे कि मौसम जाते समय, मौसम आते समय, मतलब बदलता मौसम जो कहते हैं, जैसे सर्दी जाते समय, सर्दी आते समय हमें थोड़ा सा अपने शरीर पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। जिनको एलर्जी रहती है वो अपना जैसे ही मान लो बारिश का मौसम स्टार्ट होता है तभी से, उससे पहले से ही कोशिश करें च्यवनप्राश सुबह शाम इस्तेमाल करें। दूसरा, जैसे ज़्यादातर विटामिन सी वगैरह जैसे आंवला वगैरह का इस्तेमाल करें। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए जैसे गिलोय वगैरह हो गया, ये मुलेठी होगी, इसका इस्तेमाल करें तो भी काफ़ी अच्छा बचाव मिल जाता है। अब हम दूसरी बात करेंगे, जो सबसे पहले अगर मान लो टॉन्सिल्स बढ़ गया तो उसमें हम घरेलू उपचार में सबसे पहले क्या कर सकते हैं। तो घरेलू उपचार में सबसे पहला हमारा ये होगा, गर्म करके हम यहाँ पे सिकाई करने से बड़ा अच्छा आराम मिलता है। दूसरा, आयुर्वेदिक औषधि में सुहागा आपको पंसारी के पास मिल जाएगा। तवे पे थोड़ा सुहागा डाल के उसे फुला लें, जैसे मक्की के दाने फूल जाते हैं ना, वैसे ही वो फूल जाएगा। उसको फिर पीस लें, जैसे चकले पे डाल के या खरल में डाल के पीस लें, शहद में मिला के अंदर से टॉन्सिल्स पे लगाएं। तो ये बिना ऑपरेशन के टॉन्सिल्स जड़ से सिकुड़ जाता है, ख़त्म हो जाता है, मतलब जितना उसका बिल्कुल आकार ठीक हो जाता है। ये तो हो गया टॉन्सिल्स का। गले में इन्फेक्शन हो तो हम क्या करें। गले में इन्फेक्शन में हम फटकड़ी आती है, फटकड़ी को सेम टू सेम तवे पे डाल के गरम कर लें। गरम करने के बाद वो पहले पानी बनेगा उसका, फिर उसके बाद धीरे धीरे सूख के वो एकदम, वो भी फुलियों की तरह, जैसे मान लो मक्की फूलती है वैसे ही फूल जाएगा। फिर उसे भी पीस लें, उसे शहद मिला के, और पहले अभी मैंने आपको सुहागा बताया, दोनों को मिला के और उंगली से जरा सा चाटे ताकि वो आपके गले में लग के जाए। और कोशिश करें कि 1 घंटे 1.5 घंटे तक कुछ खाएं ना, मतलब ये जो चाटना है खाना खाने के बाद। तो इसमें गले की इन्फेक्शन से जो खांसी उठ रही है उसमें आराम मिलेगा, टॉन्सिल्स में उसमें आराम मिलेगा। अब दूसरा, जैसे कहते हैं कि फेफड़ों में इन्फेक्शन है, उसके लिए हम क्या करें, तो उसमें हम घरेलू उपचार में क्या कर सकते हैं। जैसे अब सूखी खांसी है
तो उसमें जैसे 1 से 2 दाने काली मिर्च के ले लिए। अब इसके बाद 1 से 2 दाने लौंग के ले लिए। इसके बाद थोड़ी सी अदरक ले ली और 3 से 4 पत्ते तुलसी के ले लिए। इसको अच्छी तरह कूट के देसी घी में गरम कर दो। गरम करके और धीरे धीरे इसको, जैसे मैंने शहद को चाटने का तरीका बताया वैसे ही सेम चाटो, तो उससे आपको सूखी खांसी में बड़ा अच्छा लाभ मिलेगा। अब इसमें आयुर्वेदिक औषधियों में सूखी और ऐसी मेडिसिन बता रहा हूँ मैं आपको, जो आप सूखी खांसी और बलगमी खांसी दोनों में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा घरेलू जो हम घर पे जो दवाई तैयार कर सकते हैं। ये बताने का एक मेरा सबसे बड़ा मकसद ये होता है कि जैसे पुराने लोग आते हैं ना मेरे पास, तो वो कहते हैं जी हम पहले के टाइम में ना क्या होता था, थोड़े से कम पैसों में डॉक्टर से जाने के से बच जाते थे, डॉक्टर के पास कम जाना पड़ता था। क्योंकि देखिए आजकल जो एंटीबायोटिक्स डॉक्टर देते हैं उससे हम ठीक तो हो जाते हैं एकदम, लेकिन हमारे शरीर की जो विल पावर होती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है, वो खत्म हो जाती है। अगली बार फिर हम डॉक्टर के पास जाते हैं कोई और दुख लेके, तो वो एंटीबायोटिक काम नहीं करती, उसके बाद फिर हैवी एंटीबायोटिक्स देनी पड़ती है। मतलब फिर उसके बाद हम थोड़े दिन बाद फिर बीमार पड़ जाते हैं। मतलब ये सिलसिला चलता रहता है, फिर भी टेस्ट वगैरह बीमारियां बढ़ती चली जाती है। तो मतलब कोशिश यही है कि मैं एक किस्म से, जैसे आपको पहले के टाइम में बुजुर्ग थोड़ा सा हेल्प करते थे ना, तो उसी तरह से मैं आपको थोड़ा सा मदद कर रहा हूँ आपकी। तो हो सके तो आप इसको यूज़ करके देखना, आपको बड़ा अच्छा लाभ मिलेगा। काकड़ा सिंगी आती है, काकड़ा सिंगी 2 ग्राम, इसका मुलेठी 2 ग्राम, गुलबनक्शा 2 ग्राम, इसके बाद उनाब आता है 2 ग्राम। इसको ला के अच्छी तरह कूट लें। कूटने के बाद लगभग 2 कप पानी में आप डाल के इसको अच्छी तरह उबालें और आधा कप बच जाए तो इसमें थोड़ा शहद मिला के बड़े चाय की तरह पिएं, ताकि ये सूखी खांसी, बलगमी खांसी में बड़ा अच्छा राहत मिले, आपको बड़ा अच्छा आराम मिले। अच्छा, दूसरा एक अमृत धारा आती है। अमृत धारा जो है वो थोड़ा सा क्या कर सकते हैं, देसी घी में गरम करके 1 चम्मच देसी घी लेके कटोरी में डाल के गरम करके उसमें 6 बूंद अमृत धारा डाल के, जैसे हम विक्स मालिश करते हैं ना, सोते समय माथा, नाक, गला, छाती, पसली और पीछे पीठ मालिश करें तो बहुत अच्छा लाभ मिलता है। अच्छा, खांसी की दवाई आप ज़्यादातर कोशिश करें खाना खाने के बाद ही प्रयोग करें, और कोशिश ये रखें कि दवाई खाई है तो 1 घंटे तक कुछ या 1.25 घंटे तक कुछ खाएं पिए ना, क्योंकि वो जाके अपना असर करती है, अंदर के वायरस को, इन्फेक्शन को ख़त्म करती है। अब कई जने पता है क्या करते हैं कि अभी खाई दवाई कुछ ले लिया तो उनको असर नहीं करती, बाद में फिर वो कहते हैं कि जी आराम नहीं हुआ। तो थोड़ा ध्यान देंगे तो बड़ा अच्छा आराम मिलेगा। अब प्रिपेयर मेडिसिन में आप चाहते हैं कि अब मैं बनी बनाई, हमारे पास समय नहीं है, बनी बनाई मैं ले लूँ दवाई, तो मैं वो भी थोड़ा सा आपको बता दूँगा। जैसे सीतोपलादी चूरन आता है, सीतोपलादी चूरन, तालिस आदि चूरन दोनों लाके, और अबरक बसम और टंकन बसम, सफ्टिक बसम, श्रिंग बसम, और ये जो हैं मैं थोड़ा बता देता हूँ। आधा चम्मच सीतोपलादी चूरन, आधा चम्मच तालिस आदि चूरन, और अबरक बसम लगभग 1 चुटकी, 125 mg की इसकी डोज होती है। इसके बाद टंकन बसम भी 1 चुटकी और सफ्टिक बसम भी 1 चुटकी। इसको 1 चम्मच शहद में मिला के सेम टू सेम मैंने वही बताया कि धीरे धीरे उंगली से चाटें ताकि आपको पूर्ण लाभ मिले, और 1 घंटे तक कुछ खाएं ना। ऐसा दिन में 3 बार ज़रूर करें, तो इससे आपको खांसी में बिल्कुल राहत मिलेगी। और अगर इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हैं तो शहद में आंवले का रस प्रयोग करें, आंवले का पाउडर शहद में मिला के खाएँ, तो इससे च्यवनप्राश खाएं, इससे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ जाती है। आप जितना बार बार परेशान होते हैं खांसी जुकाम वगैरह ये सब, तो ये पहले के लोग ये करते थे तो कम बीमार पड़ते थे, तो अब थोड़ा सा भूल गए हैं, तो उनके लिए याद दिलाने के लिए थोड़ा सा मैंने बताया आपको। तो आप, हाँ, एक और बात, थोड़ा खट्टी ठंडी चीज़ों से बिल्कुल परहेज़ करें, खट्टी ठंडी चीज़ें ना खाएं। दूसरे नंबर में गर्म पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं, उससे कफ भी पिघल जाता है, गले में इन्फेक्शन वगैरह भी ठीक हो जाती है। और दूसरा जो मैं हर वीडियो में लास्ट में यही बताता हूँ आपको कि मैंने जो आपको नुस्खे बताए हैं इससे आपको पूर्ण लाभ मिले, बहुत अच्छी बात है। अगर आपको पूर्ण लाभ ना मिले तो आप नज़दीकी डॉक्टर से या हमसे भी संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।